Hello all, I'm Dipanshi Jain of grade 12 from VM English Medium School, Halol. My title for lead journey is Anavreen, which means gift of God. So lead awards came into my life with lots of opportunities and challenges, and it boosted my self-confidence and it made me aware about my skills and strengths. So lead is like a God gift for me, so thank you lead. Moving on further, this is my magic wand and its name is Wand of Avid, and its symbol is wings and a diamond, which reflects that you are free to do what you love and there is never any holdback. And if you are following your passion and you are doing what you love, you will definitely reach to the level of excellence, that is the diamond over the wings. The mantra for my wand is, ek din mein nahi hoga, magar ek din zarur hoga. Talking about my vision board, it took me around a week just to think कि यार मुझे बनना क्या है, because of my family जिन्होंने बचपन से यही समझाया है कि तुम्हें बड़े होकर शादी करके ससुराल जाना है. So when it was time to think about my vision, I was totally blank. Then after a lot of research, I came up with the vision of becoming a radio jockey. And the skills required for becoming a radio jockey were voice modulation, positive attitude, friendly nature, connectivity, and most importantly, sense of humor. And to develop those skills, I will try to practice over my speech. I will try different types of sounds of animals and birds, and I'll interact with lot of more and more people. So moving on, I've made some handmade toys, and one of them is this airplane, which is made up of only and only cardboard, and it took me around 4 hours to make this toy. And then the second toy I've made is this bike, जो कि थोड़ी थोड़ी Royal Enfield जैसी लगती है, and it is totally made of newspapers, and इसमें काफी सारी डिटेलिंग मेरे को लगी है, जिसके लिए मेरे को 10 hours लगे हैं इस टॉय को बनाने के लिए. The third toy I've made is this cap, which can be molded in 3 types. So the first one is the king's cap, and then the second one is the politician cap, and the third one is this graduation cap. So talking about helping in kitchen, I helped my mama in dough making, roti making, washing the utensils, chopping the vegetables, and also refilling the water bottles. And in all those activities, I experienced some of the skills like cleanliness, responsibility, a sense of connection, teamwork, and also time management. And the most important one was the planning, कि किचन टास्क करने से पहले आपको प्लानिंग करने की बहुत ज्यादा जरूरत होती है. एंड माय मम्मा गेव मी फीडबैक कि बच्चा रोज काम किया कर, कीप इट अप. सम इयर्स बैक मैं कुछ बच्चों के कांटेक्ट में थी जो कि कुछ ट्रॉमा से गुजर रहे थे, एंड देन आई डिसाइडेड कि मैं इन बच्चों की कहीं ना कहीं हेल्प कर पाऊं. बट तब मेरे पास कोई मीडियम या सोर्स नहीं था कि मैं उनकी हेल्प कर सकूं. बट अगेन लीड ने मुझे ये एक अपॉर्चुनिटी दी कि मैं उन बच्चों की प्रॉब्लम्स को लोगों तक फैला पाऊँ, स्प्रेड कर पाऊँ. सो मैंने ये टॉपिक इसीलिए चूज किया है बिकॉज ये चीज एक प्रॉब्लम ऐसी है कि लोग इसके बारे में अवेयर तो है लेकिन इसके बारे में बात नहीं करना चाहते हैं. सो माई प्रॉब्लम इज चाइल्डहुड ट्रॉमा. बेसिकली चाइल्डहुड ट्रॉमा जो है वो ACE के साथ रिलेट करता है, दैट इज एडवर्स चाइल्डहुड एक्सपीरियंसेस, जो कि बहुत ज्यादा स्कैरी या फिर डेंजरस होते हैं, लाइफ थ्रेटनिंग इवेंट्स होते हैं एक बच्चे की लाइफ में, जो कि बच्चे की लाइफ को काफी हद तक डिस्ट्रॉय करके रख देते हैं. एंड जब ऐसे एक्सपीरियंस एक बच्चे अपनी लाइफ में फेस करता है, तब वो काफी ज्यादा हेल्पलेस या फिर डिप्रेशन में जाने लग जाता है. सो मेनली चाइल्डहुड ट्रॉमा जो है वो 3 चीजों से ज्यादा रिलेट करता है, दैट इज इमोशनल अब्यूज, फिजिकल अब्यूज एंड सेक्सुअल अब्यूज. So if we together take a step to heal those children, then we can see the following outcomes, like the suicidal and the depressing thoughts in children will reduce, they'll start trusting people again, they will start socializing with people again, and their brains will also start developing and they will make good decisions for their life. So इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए मैंने कुछ फ्यूचर में प्लान्स बनाए हैं कि सबसे पहले तो मैं अवेयरनेस क्रिएट करूंगी बाय कंडक्टिंग पब्लिक सेशंस. सेकेंडली मैं अपने एक NGO में थेरेपिस्ट को हायर करूंगी जो कि बहुत ज्यादा ट्रॉमेटिक इवेंट से बच्चे गुजर रहे हैं, उनको थेरेपीज और ट्रीटमेंट्स के थ्रू ठीक कर सके. थर्ड आई विल डू इज कि मैं दूसरी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन या NGOs जो है जो इन चीजों को लेकर वर्क कर रही है, आई विल डोनेट दैम. एंड फोर्थ आई विल डू इज कि सबसे ज्यादा इम्पॉर्टेंट चीज है कि मैं पेरेंट्स को इसके लिए
और ट्रेन करूंगी, मैं पेरेंट्स के लिए सेशंस अरेंज करूंगी और उनको समझाऊंगी कि ऑल अ ट्रॉमेटिक चाइल्ड नीड इज लव एंड केयर एंड सपोर्ट, सो प्लीज सपोर्ट. सो ये 20 डेज में मैंने मेरी तरफ से जो अवेयरनेस क्रिएट की है वो ये है कि मैंने एक इंस्टा पेज पे हमारा एनजीओ खोला है जिसका नाम है इट्स क्योरेबल, एंड इसकी टैगलाइन है मेकिंग पीस विद द पास्ट टू लिव इन द प्रेजेंट. एंड मैंने इस इंस्टा पेज के थ्रू बहुत सारे पोस्ट एंड वीडियोस रखे हैं जो लोगों को पसंद आ रहे हैं, जिससे लोगों को समझ में आ रहा है कि चाइल्डहुड ट्रॉमा क्या होता है एंड क्यों इस पे ज्यादा फोकस करने की जरूरत है, क्यों इस पे अवेयरनेस की इतनी ज्यादा जरूरत है. एंड सेकेंडली मैंने जूम एंड मीट पे भी लाइव सेशंस किए हैं ताकि मैं लोगों से इंटरेक्ट कर सकूं, उनके जो ट्रॉमाज हैं उनसे डील कर सकूं. सो आई फेस अ लॉट ऑफ चैलेंजेस वाइल डूइंग द टास्क. लाइक सबसे पहले क्रिटिकल थिंकिंग इन फाइंडिंग द विजन, एंड देन सेकेंड वॉज दैट वो जो हार्डवर्क मेरे को लगा उन टॉयज को बनाने में. देन जो मेरी प्रॉब्लम थी सोशल प्रॉब्लम, उस प्रॉब्लम को लोगों तक अवेयर करना, लोगों तक पहुंचाना वॉज अ वेरी वेरी बिग चैलेंज फॉर मी. एंड डीलिंग विद द क्वेश्चंस ऑन जूम एंड मीट वॉज सच अ बिग चैलेंज फॉर मी. एंड अबव ऑल सबसे बड़ा जो चैलेंज मैंने फेस किया था वो है आई ब्रोक माई लैपटॉप स्क्रीन वाइल मेकिंग पीपीटीज एंड एनिमेशंस. सो तुरंत ही मुझे एक ऑल्टरनेटिव चूज करना पड़ा ताकि मैं इस लीड से गिव अप ना कर पाऊं एंड आगे इस चीज में बढ़ पाऊं. ये पूरी लीडरशिप जर्नी के दौरान मैंने बहुत सारी स्किल्स सीखी है, बहुत सारे लर्निंग्स मुझे मिले हैं. कि सबसे पहले था पेशेंस रखना, कि जब ये लैपटॉप स्क्रीन टूट चुकी थी तब मैं गिव अप करने वाली थी, बट देन मैंने ऑल्टरनेटिव चूज करके गिव अप नहीं किया एंड आई कंटिन्यूड माय जर्नी. सेकंड था टीम वर्क, कि जब आप कोई सोशल कॉज के लिए काम कर रहे हो तो टीम वर्क या ग्रुप में काम करना कितना ज्यादा जरूरी होता है, कितना ज्यादा आपको कोऑपरेट करने की जरूरत होती है. सो मैंने वो कोऑपरेशन सीखा, कोलैबोरेशन सीखा. एंड थर्ड आई लर्नड इज हार्डवर्क, कि जब मैंने टॉयज और जब मैं किचन वर्क में थी तब कितना ज्यादा हार्डवर्क की जरूरत पड़ती है. एंड सबसे मेन चीज जो थी कि मेरा सेल्फ कॉन्फिडेंस जो था वो 100 टाइम्स बूस्ट अप हो चुका है एंड आई एम सो मच थैंकफुल टू दी लीड.